क्या? अखबार में भी लिखा है कि शराब नहीं पीनी चाहिए, तो फिर बंद कर दूं? हाँ जी, और वादा करो? तो ठीक है, कल से घर में अखबार आना बंद। मैं ये नहीं कह रही। तो आप दारू में इतने पैसे बर्बाद कर रहे हो, अब तो पीनी बंद कर दो। तू ब्यूटी पार्लर में 5,000 रुपए की ऐसी तैसी करके आती है, तू पहले तो उसे बंद कर। अरे जानू, वो तो मैं इसलिए करती हूँ कि आपको सुंदर लगूं। तो सुन बावड़ी, मैं भी तो इसलिए दारू पीता हूँ कि तू भी मेरे को सुंदर लगे। हैं? हाँ। जो आदमी रोज रोज दारू पीकर आता है, उसके लिए मेरे दिल में कोई हमदर्दी नहीं। तो सुन बावड़ी, जिसको रोज दारू मिल जाए उसको तेरी हमदर्दी की भी जरूरत नहीं। इस तेरी क्यूट स्माइल ने, रे जुल्मी हेयर स्टाइल ने, ये छोरे कर लिए गैल, ये छोरे कर लिए गैल, रे छोरी तू मरवावेगी, हेड़ करावेगी रे छोरी।